Anyway, do you watch movies? हाँ, मैं मतलब हमेशा स्टोरी वाली देखता हूँ, सिर्फ स्टोरी। Like the Shawshank Redemption or Pulp Fiction. Hate Story 1, Hate Story 2, Hate Story 3. So, let me guess. Your favorite actor is Ranveer Singh? Exactly! Johnny Sins. मतलब क्या एक्टिंग करता है, कभी डायरेक्टर बन जाता है, कभी डॉक्टर बन जाता है, कभी प्लम्बर बन जाता है। क्या प्लम्बिंग करता है। बड़ा हरामी हो बेटा।